वो कमरा जहाँ पर एक लड़की प्रेत आत्माओं को बुलाने की कोशिश कर रही थी। और जैसे ही उसने कैंडल को जलाया और आत्माओं को अपने रूम में आने के लिए कहा और मंत्रों का जाप करने लगी, कुछ ही पल बाद उसे एक आहट सुनाई पड़ी। लगता है कोई आ चुका था। वो बगल वाले रूम में जाकर देखी, एक लाइट जो कि एक आत्मा का रूप लिए उसे दिखी, लेकिन उसे लगा कि उसके पीछे कोई और है और उसकी मोमबत्ती एकदम से बुझ गई। और फिर उसको एक घबराहट सी होने लगी। वो सोचने लगी ये क्या हो रहा है, और इधर उधर देखती देखती फिर उसी कमरे की तरफ जाने का प्रयास किया। और जैसे वो कमरे में झांक रही थी, उसे रूम नंबर 318 का वो कमरा दिखाई पड़ा, जहाँ बाहर वो आकर जैसे देखा उसने, एक पैसेज में सन्नाटा छाया था। फिर वो रूम नंबर 318 में आ गई और जैसे ही वो रूम के अंदर गई, उसके बोर्ड पर लटक रहा था डू नॉट डिस्टर्ब। और फिर देखिए, फिर से वो मंत्रों का उच्चारण कर रही है। अब वीडियो में बने रहिएगा, देखिएगा और होता है क्या। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, पर्दे के पीछे से फिर से कैंडल उसने जलाया। ये देखिए, हाथ का इशारा दे रहा था कोई। ये देखिए, और कैंडल बराबर कैंडल जा रही थी। वो कैंडल की आड़ में देखना चाह रही थी कौन था वहाँ। वहाँ देखिए, लगता है कोई उसका पीछा कर रहा था। जो वो चाहती थी वो हो रहा था, न जाने कैसे, क्यों। और फिर उसने घबराहट में मोमबत्ती को बुझा दिया और फिर वो अपने रूम से बाहर आई। फिर उसको फिर कुछ आहट सुनाई पड़ी, जैसे कि पायल की छनकने की आवाज़। कौन था वहाँ। फिर वह एक घबराती कदम आगे बढ़ाने लगी। जैसे ही उसने अपने रूम की ओर फिर से कदम बढ़ाना शुरू किया, फिर देखा कैंडल जल रही थी अपने आप, जिस कैंडल को वो बुझाकर अभी आई थी। आखिर इस कैंडल का क्या रहस्य था। कैंडल आखिर अपने आप कैसे जल गई। ये लड़की ये सोच ही रही थी। ये देखिए, फिर इसने बुझाया। जैसे ही बार बार बुझाते थे, ये कैंडल अपने आप जल जाती थी। और ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, कौन था वो सफ़ेद कपड़ों में। कौन था वो, देखिए, वो देखिए। और फिर कोई आ चुका था कमरे में, जिससे और वो घबराहट के मारे दरवाज़ा खोलने का प्रयास करने लगी, लेकिन दरवाज़ा लॉक हो गया था अपने आप। वो लगातार कोशिश कर रही थी उस जगह से निकलने के लिए, लेकिन घबराहट के मारे कमरे में और वो अपनी ओर बुला रहा था उस लड़की को। घबराहट मारे लड़की ने दरवाज़ा खोला और जैसे ही बाहर गई, उसे देखिए, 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 देखिए।